सशक्त और सक्षम बने इस लक्ष्य के साथ हम निकले हैं देश के किसानों को हर वो साधन संसाधन दिए जाए जिससे वो अपनी आय दोगुनी कर सके ये मुस्कान है खुशहाली की देश के मांग की ये मुस्कान है किसानों की और इस मुस्कान की वजह है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो अन्नदाताओं की आशाओं की जमीन को पिछले पाँच वर्षो ऐसी इस तरह सींच रही है की उनके जीवन में खुशी और आत्मविश्वास की फसल लहला रही है माननीय प्रधानमंत्री जी की दूरगामी सोच का नतीजा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना लगातार तीसरी बार चुनी गई सरकार का पहला निर्णय किसानों के बारे में है माननीय प्रधानमंत्री द्वारा पीएम किसान योजना की सत्री किस्त की फाइल पर किया गया हस्ताक्षर मेहनत कश अन्नदाताओं के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाता है विश्व की सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजनाओं में से एक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में एक पारदर्शी प्रक्रिया के तहत सभी किसान परिवारों को दो हजार की तीन समान किस्तों के माध्यम ऐसी कुल छह हजार दिए जाते हैं अब तक सोलह किस्तों द्वारा ग्यारह करोड़ से अधिक पीएम किसान लाभार्थियों को तीन दशमलव शून्य चार लाख करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि डायरेक्टली उनके अकाउंट में ट्रांसफर की जा चुकी है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत सालाना छह हजार की किस्तें मिलती हैं यह हमारे है लिए एक वरदान साबित तो शांति प्रधानमंत्री किसान योजना पंजीकृत आज बत्तीस हजार पैसा इस योजना ऐसी किसानों के साथ समग्र कृषि का जीर्णोद्वार हुआ है देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के तहत इस योजना को किसान केंद्रित डिजिटल बुनियादी ढांचा में तब्दील किया गया है जिसमे बिना किसी बिचौलिए के किसानों को सीधे किश्तों का भुगतान किया जाता है केंद्र सरकार के संकल्प को डिजिटल इंडिया से जोड़ते हुए यह योजना मोबाइल ऐप ई के प्रक्रिया मोबाइल ऐप से फेस ऑथेंटिकेशन और नो योर स्टेटस मॉड्यूल की सुविधा प्रदान करती है जिससे किसान इस योजना ऐसी जुड़ी कोई भी जानकारी सीधे प्राप्त कर सकते हैं किसानों के जीवन को और आसान बनाने के लिए ए आई किसान ई मित्र बेहतर कल का एक नया आगाज है किसान ई मित्र ए आई चैट बॉट एक सच्चे दोस्त की भूमिका निभाते हुए योजना से जुड़ी सारी जानकारी चयनित भाषा में मुहैया कराता है पीएम किसान की सत्रवी किस्त के रूप में आज माननीय प्रधानमंत्री द्वारा नौ दशमलव दो छह करोड़ से अधिक पात्र किसानों को बीस हजार करोड़ रुपए की धनराशि सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर की जा चुकी है केंद्र सरकार की एक और अहम पहल है कृषि सखी जो ज्ञान और महिला सशक्तिकरण का अद्भुत संगम है कृषि प्रथाओं से लेकर नवीन तकनीकों के बारे में प्रशिक्षण दिया जाता है जो महिला किसानों को आर्थिक और सामाजिक रूप से मजबूत बनाता है गांव की हर महिला को इस मुहिम से तीस हजार ऐसी अधिक स्वयं सहायता समूहों का कृषि सखियों के रूप में प्रमाणीकरण किया गया है कृषि सखी हमारी सहेली जैसी है तब गाँव गाँव में आती है हमको खेती बाड़ी के ऐसे अनूठे प्रयासों ऐसी देश का किसान स्वाभिमानी स्वावलंबी सशक्त और आत्मविश्वासी बन रहा है দেখতে পারলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী এইমাত্র কিন্তু রিমোট টিপে টাকা রিলিজ করে দিলেন এখন প্রশ্ন হচ্ছে কোন কোন কৃষক এই টাকাটা পাবে কোন কোন কৃষকের আজকে পি এম সম্মান নিধি প্রকল্পের সতেরোতম কিস্তির টাকা ঢুকবে এই বিষয়টি জানার জন্য অবশ্যই আপনি আপনার বেনিফিশিয়ারি স্ট্যাটাস অর্থাৎ পি এম কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের বেনিফিশারি স্ট্যাটাস বার করে নেবেন এর জন্য গুগলে পি এম লিখে সার্চ দিয়ে পিএম কিষান পোর্টালে ভিজিট করার পর নোয়েয়ের স্ট্যাটাসের উপর ক্লিক দিয়ে আপনার রেজিস্ট্রেশন নম্বর দিয়ে আপনার বেনিফিশিয়ারি স্ট্যাটাসটি অন করে নেবেন অন করার পর আপনারা একেবারে সোজা চলে যাবেন পেমেন্ট স্ট্যাটাসের এখানে অর্থাৎ লেটেস্ট ইনস্টলমেন্ট ডিটেলসের এখানে আপনার ইনস্টলমেন্টটি সিলেক্ট করে দেখবেন পেমেন্ট স্ট্যাটাসের ঘরে যদি আপনার ওয়েটিং ফর অ্যাপ্রুভাল বা পেমেন্ট প্রসেস থাকে সেক্ষেত্রে আজ আপনার আর কিছুক্ষণের মধ্যে টাকা ক্রেডিট হয়ে যাবে এই মুহুর্তে টাকা ব্যাংকে ঢোকার কাজ কিন্তু জারি রয়েছে খুব শীঘ্রই কিন্তু আপনার ব্যাঙ্কেও টাকা আসবে যদি আপনার এখানে পেমেন্ট আন্ডার প্রসেস বা আপনাদের যদি ওয়েটিং ফর অ্যাপ্রুভাল না থাকে বা আপনাদের ল্যান্ড সেটিং ইকুয়ে ইকেওয়াইসি বা আপনার যদি অ্যাকাউন্ট ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্ট আধার লিঙ্ক যদি না থাকে সেক্ষেত্রে কিন্তু আপনার ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে টাকা আসবে না সেক্ষেত্রে অবশ্যই আপনার এই সমস্ত সমস্যা ঠিক করতে লাগবে তারপরেই কিন্তু টাকাটা আসবে কাজেই আপনি আপনার বেনিফিশিয়ারি স্ট্যাটাসটি সর্বপ্রথম ট্র্যাক করে দেখবেন কী পর্যায়ে রয়েছে সেটা অবশ্যই কমেন্ট বক্সে জানাবেন আর অবশ্যই কোন জেলা থেকে ভিডিওটি দেখতে চান অবশ্যই কমেন্ট বক্সে জানাবেন